Dear students, today we will discuss some properties of graphs. First of all, about the number of edges in undirected graph. We know that each edge is of the form u, v, where u is not equal to v. That means edge में आपका u और v दोनों जो हैं वो अलग अलग vertices होंगे. They are not same. It may be same, but in normal case we can say u and v are not equal. Next is the number of possible pairs in a n vertex graph is n into n minus 1. किसी भी एक ऐसे ग्राफ में जिसमें n vertex है तो उसमें possible जो pairs होते हैं आपके u v के, ये कहें कि possible edges होती है, they are n into n minus 1. But here we are discussing about the undirected graph. Undirected graph में the edge uv is same as that of edge vu. That means कहीं पर भी अगर आपकी एक edge होती है ab और एक edge है ba, दोनों जो है आपकी same count होती है. That's why the number of edges is not exactly n into n minus 1. It is half of n into n minus 1. That means the number of edges in an undirected graph is less than equal to n into n minus 1 by 2. This is about the number of edges in undirected graph. Now we will discuss again the number of edges, but now we are discussing about the directed graph. Again same, each edge is of the form uv where u is not equal to v. The number of possible pairs are n into n minus 1, but now it is a directed graph. Each and every vertex is different from the other. That means if we write an edge AB, then we can't read it as a BA. AB is a different edge. Therefore, as UV and VU is not the same edge, therefore the number of directed edge has the number of edges in directed graph is n into n minus 1. That means in directed graph the number of edges is less than equal to n into n minus 1. Next thing is vertex degree. Now, what is vertex degree? Suppose this is a graph, we have different nodes here. Now, the degree of vertex is the number of edges incident on a vertex I. That means, किसी भी एक particular vertex पर कितनी edges हैं, that is known as degree. For example, अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि suppose this is your node number 5. In node number 5, it participate in 3 edges, 2, 5, 3, 5 and 5, 7. So, the degree of edge, degree of vertex 5 is 3. Similarly, when we talk about here 6, in case of 6, 6 participates in 2 edges, 4, 6 and 6, 7. Therefore, the degree of 6 is 2. Similarly, when we talk about 10 here, 10 is only participating in one edge, that is 11, 10. Therefore, the degree of 10 is here 11. Suppose हम एक example लेके चलते हैं यहाँ पर. Degree of 2 जो है आपकी दो ही edges में participate कर रहा है, तो degree of 2 is 2. 5 participate कर रहा है आपकी three edges में, तो degree of 5 is 3. और 3 की बात करें तो 3 participate कर रहा है, 3 is having an one edge with 5, therefore the degree of 3 is 1. It means degree क्या है? कोई भी particular vertex कितनी edges में participate कर रही है, या ये कहे कि कोई भी एक particular vertex कितनी edges में as a member है, that is known as degree of a vertex. Now, what is the sum of vertex degree? Suppose again we have this graph. The sum of degree is twice of e, where e is the number of edges. जितनी आपके पास edges होंगी, sum of degree क्या होंगी उसकी twice. Because जब हम बात करेंगे, suppose एक edge है 1 और 2 के बीच में, तो वो 1 की degree भी count होगी और 2 की degree भी count होगी. जबकि edge आपकी क्या है? Single edge है. That means किन्हीं भी दो nodes में जब आपकी single edge होती है, तो वो single edge जो है, वो दोनों में participate करेगी आपकी. 1 की participation भी होगी, 2 की भी. That means sum of degree is always twice the number of edges. Now, next thing is in degree.
जब हम डायरेक्टेड ग्राफ्स की बात करते हैं तो हम सिर्फ डिग्रीज की बात करते हैं, लेकिन अगर आपके पास ग्राफ जो है वो डायरेक्टेड ग्राफ है, उस केस में वी हैव टू टाइप्स ऑफ डिग्रीज, वन इज़ इन डिग्री एंड अनदर इज आउट डिग्री। इन डिग्री मीन्स कितनी आपके पास जो एजेस हैं वो आपके जो एक पर्टिकुलर वर्टेक्स में आकर में इनसाइड जा रही हैं, दैट मीन्स दैट इज टेकन एज एन इनपुट। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर देखें नोड नंबर 5, तो नोड नंबर 5 में एक एज आ रही है दैट इज़ 2, 5, तो 5 की इन डिग्री तो कितनी हो जाएगी आपकी 1, लेकिन 5 से दो एजेस जा रही हैं, एक तो 5 to 3 और सेकेंड हमारी है 5 to 7, तो 5 की आउट डिग्री हो जाएगी 2। तो दैट मीन्स किसी भी पर्टिकुलर वर्टेक्स से कितनी उसमें आ रही हैं एजेस, दैट इज़ द इन डिग्री, और जितनी उसमें से जा रही हैं दैट इज़ आउट डिग्री, एंड टोटल डिग्री इज ऑलवेज सम ऑफ इन डिग्री एंड आउट डिग्री। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल में लेके चलते हैं कि आपके पास है इन डिग्री ऑफ ए वर्टेक्स इज नंबर ऑफ एजेस इंसिडेंट टू आई, जितनी इनकमिंग एजेस हैं। फॉर एग्जाम्पल डिग्री ऑफ 2, 2 की डिग्री कितनी है आपकी 1 इन डिग्री, और इन डिग्री ऑफ 8, अगर आप 8 को देखो तो 8 में कोई भी एज इंसिडेंट नहीं हो रही, 8 से दो एजेस बाहर ही जा रही है लेकिन 8 में कोई नहीं आ रही, इट मीन्स इन डिग्री ऑफ 8 इज़ 0। नाउ आउट डिग्री ऑफ अ वर्टेक्स, अगेन वी आर टेकिंग द सेम ग्राफ। आउट डिग्री क्या है, जितनी एक पर्टिकुलर वर्टेक्स से आउट गोइंग एजेस है दैट इज़ नोन एज आउट डिग्री। फॉर एग्जाम्पल हमने आउट डिग्री ऑफ 2 ली, तो 2 में 2, 2, 5, तो 2 से आउटसाइड आपकी एक ही एज जा रही है, देयरफॉर द डिग्री ऑफ 2 इज़ 1। सिमिलरली जब आप 8 को देखेंगे तो 8 से एक एज जा रही है 8 to 9, और एक एज आपकी है 8 to 11, सो आउट डिग्री ऑफ 8 इज़ 2। तो आउट डिग्री एक पर्टिकुलर वर्टेक्स से कितनी आउट गोइंग एजेज आपकी जाएंगी, दैट इज़ नोन एज आउट डिग्री ऑफ अ वर्टेक्स। नाउ सम ऑफ इन डिग्री एंड आउट डिग्री, आपकी हर एक एज जो है वो कॉन्ट्रीब्यूट करती है 1 टू द इन डिग्री एंड 1 टू द आउट डिग्री, देयरफॉर सम ऑफ इन डिग्री एंड सम ऑफ आउट डिग्री इज ऑलवेज सेम एंड दैट इज इक्वल टू द नंबर ऑफ एजेस दैट इज ई। इट मींस किसी भी ग्राफ में जितनी भी नंबर ऑफ एजेस होंगी, किसी ग्राफ में अगर 5 एजेस हैं हमारे पास तो हमारे इन डिग्री भी कितनी होगी 5 और आउट डिग्री भी आपकी कितनी रहेगी 5। नेक्स्ट इज कंप्लीट अनडायरेक्टेड ग्राफ। कंप्लीट अनडायरेक्टेड, कंप्लीट ग्राफ मींस एक ऐसा ग्राफ जिसमें मैक्सिमम n इंटू n माइनस 1/2 एजेस हैं। किसी भी ग्राफ को हम कंप्लीट ग्राफ तभी कहेंगे जब उसके हर एज के बीच में एक ना हर एक वर्टेक्स के बीच में एक ना एक एज हो। फॉर एग्जांपल आप देखिए पहला केस हमने लिया n इज इक्वल टू 1, दैट मीन्स देयर इज ओनली वन वर्टेक्स, तो एक वर्टेक्स है ऑब्वियस है। जब भी आप एज ड्रॉ करेंगे एज के लिए मुझे कम से कम 2 वर्टिसेस चाहिए, तो n इज इक्वल टू 1 इट इज़ अ कंप्लीट ग्राफ बिकॉज वी डोंट हैव एनी एज। सेकंड व्हेन n इज इक्वल टू 2 दैट मींस आई हैव 2 वर्टिसेस, आप देखिए 2 सर्कल्स हमने ड्रॉ किया है यहाँ पर। व्हेन n इज इक्वल टू 2 देन दे आर कनेक्टेड विद ईच अदर, दिस इज अ कंप्लीट ग्राफ। नेक्स्ट केस n इज इक्वल टू 3 देयर आर 3 वर्टिसेस एंड ईच वर्टेक्स इज कनेक्टेड विद द अदर। तो एक कंप्लीट ग्राफ हमारा तभी होगा जब हर एक वर्टेक्स हर दूसरी वर्टेक्स से कनेक्टेड होगी। तो आप देखिए यह है n इज इक्वल टू 4, तो कोई भी वर्टेक्स आप देख लिए फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर, हर एक वर्टेक्स रिमेनिंग सभी वर्टेसिस से कनेक्टेड है। तो हम यहाँ पर देखिए एक ड्रॉ करते हैं व्हेन फॉर n इज इक्वल टू 5 एंड n इज इक्वल टू 6, ये हमने हेक्सागन और पेंटागन यहाँ ड्रॉ किया है जिसमें हर एक वर्टेक्स अपने को छोड़ के बाकी सभी वर्टेसिस के साथ कनेक्टेड है। दिस टाइप ऑफ ग्राफ इज नोन एज कंप्लीट ग्राफ, एंड इन केस ऑफ अनकंप्लीट ग्राफ द टोटल नंबर ऑफ एजेस आर ऑलवेज n इंटू n माइनस 1/2। नेक्स्ट इज कंप्लीट डायरेक्टेड ग्राफ। पिछला हमने केस लिया था इनडायरेक्टेड का, अनडायरेक्टेड का, नेक्स्ट इज योर डायरेक्टेड। इन केस ऑफ कंप्लीट डायरेक्टेड ग्राफ द नंबर ऑफ वर्टेसिस आर एग्जैक्टली n इंटू n माइनस 1/2। तो ये हमारे पास कंप्लीटेड ये ग्राफ का डायग्राम आप खुद ड्रॉ कीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा कनेक्टेड ग्राफ। कनेक्टेड ग्राफ क्या है कि सपोज मेरे पास कोई भी एक ग्राफ है जी विच कंसिस्ट ऑफ कैपिटल वी एंड ई, इट इज़ नोन एज कनेक्टेड ग्राफ व्हेन देयर इज़ अ पाथ बिटवीन एवरी पेयर ऑफ वर्टिसेस इन अ जी।
दैट मीन्स आपके ग्राफ में किसी भी एक पर्टिकुलर ग्राफ नोड से अगर दूसरी नोड तक जाने का पाथ है, दैट मीन्स वी ट्रेवर्स कर सकते हैं, दैट ग्राफ इज नोन एज कनेक्टेड ग्राफ। अब इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में देखिए, अगर मुझे 1 to 5 जाना है तो आई कैन फॉलो द पाथ 1 to 5 और आई कैन फॉलो द पाथ 1, 4, 6, 7 एंड देन 5। सिमिलरली अगर मुझे 1 से ट्रेवल करके 6 पर जाना है तो आई हैव अ पाथ, पहले 1 से हम नोड नंबर 4 पर आएंगे, फिर 4 से हम नोड नंबर 6 पर जाएंगे। तो दैट मीन्स इफ देयर इज़ अ पाथ बिटवीन एनी टू नोड्स देन दैट ग्राफ इज नोन एज अ कनेक्टेड ग्राफ। बट इस एग्जाम्पल में आप देखिए, सपोज अगर मुझे नोड नंबर 5 से नोड नंबर 10 पे जाना है, देन आई डोंट हैव एनी पाथ, बिकॉज ये जो 9, 8, 11 और 10 ये आपस में तो कनेक्टेड हैं, लेकिन ये रिमेनिंग जो आपकी 1 to 7 तक की नोड्स हैं उनमें से किसी से भी कनेक्टेड नहीं है। तो एक ऐसा ग्राफ जिसमें सभी नोड्स आपस में कनेक्टेड नहीं होती, दैट मीन्स जिसमें एक जगह से एक पर्टिकुलर वर्टेक्स से दूसरी पर्टिकुलर वर्टेक्स तक जाने का अगर आपके पास पाथ एग्जिस्ट नहीं करेगा, ऐसे ग्राफ्स को हम कहेंगे दे आर नॉट कनेक्टेड। और अगर ये पाथ एग्जिस्ट करता है तो इट इज़ नोन एज ए कनेक्टेड। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये राइट साइड पर ये दिखा रखा है 8, 9, 10, 11, इसमें से किसी भी नोड को अगर किसी दूसरे नोड से कनेक्ट कर दिया जाए, सपोज हम 9 को 7 से कनेक्ट कर दें, तो ये कनेक्टेड ग्राफ बन जाएगा। यू कैन गो टू 10th नोड। सिमिलरली 9 को अगर हम 3 से कनेक्ट कर दें तो भी कनेक्टेड हो जाएगा, या 9 को 5 से कनेक्ट करें, 9 को 6 से कनेक्ट करें हम इनमें से, या 8 को 5 से कनेक्ट कर दें किसी भी एक नोड को जो लेफ्ट हैंड साइड पर है, और जो राइट हैंड साइड पर हमारा बना हुआ है ग्राफ, इनमें कोई कनेक्शन नहीं है, किन्हीं भी दो नोड्स को कनेक्ट करते ही ये ग्राफ कनेक्टेड बन जाएगा। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं, साइकल्स एंड कनेक्टेडनेस। तो यहाँ आप देखिए ये ग्राफ जो है ये कनेक्टेड है, इसमें 5 और 9 को कनेक्ट कर रखा है, 5, 9 को कनेक्ट करते ही हमारा पाथ है, इफ़ आई गो फ्रॉम 1 to 10 आई हैव अ पाथ 1 to 2, 2 to 5, 5 to 9, 9 to 8, 8 to 11 एंड 11 to 10।